असल में कैसे उम्मीद सब ठीक होंगे, सब खैर से होंगे। अल्लाह सबको खैर से रखे। हम मैं फार्म पे। तो पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने कल पनीरी लगाई थी, कड़क कण लगाया था यहाँ पे। टमाटर का जो लेट टमाटर सबसे लेट आता है, जो बीज के लिहाज से सबसे लेट टमाटर है, वो यहाँ पे हमने लगाया था। तो अब शाप सा कवर कर देता कि अब जो सर्दियाँ चल रही हैं, अब जो कह रहे हैं कि 2-3 हफ्ते जो सर्दी है, बहुत ज़्यादा सर्दी पड़नी है, जो रिकॉर्ड सर्दी लगने वाली है। तो इसलिए हमने यहाँ पे शॉपर लगाया हुआ है, ताकि थोड़ी सी हीट वो अपनी ऑब्जॉर्ब करता रहे। तो आज जो हम दिखाने दिखाने लगे हैं, जो हमारा टमाटर जो पनीर तैयार थी, वो हम लगाने लगे हैं। देखें, आइए। कल आपको याद हो अगर हमने दिखाया था कि ये जगह जो है, ये जगह साफरी जो है हमारे माली जो हैं, इन्होंने यहाँ पे जगह बनाई थी, फिट जगह बनी थी। आप देख सकते हैं किस तरह मोटे किनारे किनारे जो किस तरह मोटे बन गए हैं, और ये जगह किस खुली बन गई है। तो इस तरह मुस्ताफरी मेहनत करते रहें, रोज़ रोज़ बनाते रहें। आखिर बन गया तो इसके साथ उन्होंने पानी लगा दिया, पहले चेक करने के लिए कि पानी सही आ रहा है, रवानगी सही है पानी की या नहीं है, ये चेक किया है। लेकिन साथ साथ वो अब टमाटर की पनीर लगा रहे हैं। देखे ना, ये देखें टमाटर की जो पनीर जो तैयार हुई पड़ी थी वहाँ पर, अगर याद हो तो वहाँ पर हमने तैयार की थी, तो वो पनीरी अब लगाना शुरू कर दी उन्होंने। तो हमारा पहला जो टमाटर है वो अभी लगना शुरू हो चुका है। ये तकरीबन सारी कितनी देर तैयार थी वैसे? ये इंशाल्लाह 1.25 महीने तैयार थी। कितनी? 1.25 महीने। 1.25 महीने। तो ये कह रहे हैं 1.25 महीना, मतलब 45 दिन तकरीबन से लगेंगे तैयार होने में। तो पहला टमाटर जो होगा वो मतलब मार्केट के लिए तो नहीं है ख़ास, इतना ज़्यादा तादाद तो नहीं होगी इसकी। ये तकरीबन घर के लिए इस्तेमाल होगा, या थोड़ा बहुत मार्केट भी जाएगा। तो देखें, इसके लिए ज़रूरी जो चीज़ है ना, ये पनीरी जब लगाई जाती है, जैसे वैसे पनीरी पहले जब बीज बोया जाता है तब वो क्या कहते हैं, 1 उंगली का वो होता है, 1 उंगली इतना मतलब फासला होता है। उंगली इस तरह रखी जाए, जब जैसे इस तरह रखी जाती है तो उतना फासला होता है। लेकिन जब आप पनीर लगाएंगे तब इसके दरमियान 1.5 फुट का फासला हो, 1.5 फुट, तकरीबन 1.5 फुट का फासला हो। 1.5 फुट या 1.5 फुट, तकरीबन फुट 1.5 फुट का फ़र्क फासला होता है। इस तरह जो पनीरी का वो होता है, नीचे जड़ होती है, जो इसका स्टेम होता है, वो मोटा पैदा होता है, और टमाटर की ग्रोथ अच्छी होती है, और वो फलता फूलता अच्छा है और अच्छा फ्रूट देता है। तो हर कोई अभी तक कह रहा है कि टमाटर वेजिटेबल है या फ्रूट है। कोई ये भी नहीं कह पाया कि फ्रूट है या वेजिटेबल है, क्योंकि ये साला में डलता है, दूसरा ये खाया भी जाता है। तो इसमें कोई पता नहीं है, लेकिन ये दोनों अपनी अपनी जगह पे ठीक है। ये धीरे वहाँ से लगाना शुरू किया उन्होंने, वहाँ से तो यहाँ तक ले आए हैं टमाटर को। एक ही फासला। जी, एक ही फासला। एक ही फसल, मतलब सारा टमाटर जो है, जो तकरीबन सारा टमाटर आप खुद देख सकते हैं किस तरह पे मैश कर रहे हैं, किस तरह मेजरमेंट करके लगा रहे हैं। ये देखें, मेजरमेंट तैयार की हुई है, देखें 1 फुट से तकरीबन ज़्यादा है। तो पहले बता दूं कि आपको पिछले साल अगर जो पिछले गर्मियों में आपने वीडियो देखी होंगी या नहीं देखी, अगर नहीं देखी तो देख लें। तो उसमें मैंने बताया था कि टमाटर जो है आम के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। आम के लिए ज़मीन मीठी करता है, ज़मीन मीठी करता है। दूसरा अब पौधे को सेफ रखता है, आम को पौधे को सेफ रखता है हमेशा, गर्मी सर्दी में इसको सेफ रखता है। ख़ास कर जो गर्मी आती हैं, तो उससे आम के जो का वो होता है, बाग होता है, उसको ठंडा रखता है। ये तकरीबन जो पनीर हमारी तैयार हुई है, 150 200 से भी ज़्यादा होगी, तकरीबन से ज़्यादा होगी, क्योंकि थोड़ा सा वहाँ पे सेम था, इसलिए इतना मज़ा नहीं कर पाया।
लेकिन जो हुआ अच्छा तैयार हुआ है, अल्लाह का शुक्र है। इथे एंड करना पावे, इथे एंड करना पावे लाडू ऊपर थोड़ा सो। तो ये दोनों साइड पे लगाएंगे, दोनों साइड पे। तो उस साइड पे देखें 1.5 फुट इतना फासला है, 1.5 फुट इस तरह भी, इस तरह भी 1.5 फुट, इस तरह भी 1.5 फुट का फासला होना चाहिए। तो आप ये लगा रहे हैं, देखें ये देखें, वो कहते हैं ना कि खुदा कहता है बीज फेंक दो, केयरलेस हो जाओ, या केयरलेस मतलब ऐसा हो जाओ कि लापरवाह हो जाओ, लापरवाही से बीज फेंक दो, उसमें से फल देना मेरा काम है। तो ये देखें, इसलिए इस तरह हम देख बीज का फ़ायदा उठा रहे हैं। बीज का फ़ायदा उठाया तो कैसे तरह पनीरी तैयार हो गई और उसी पनीरी से किस तरह टमाटर तैयार होगा देखेंगे आप। जो है बिल्कुल केयरफुल हो रहे हैं, बिल्कुल एहतियात के साथ, सेटिंग के साथ, बिल्कुल पूरा फासला जो होता है सही फासला रख रहे हैं, बिल्कुल सफरीद। ऐसा समझो पनीरी वही होती है जो छोटा सा पौधा होता है, जो अभी निकल रहा होता है, उसे हम पनीरी कहते हैं ज़्यादातर, उसे पनीरी कहा जाता है। और अगर आप लोग साइड पे हो रहा होगा, या जैसे जड़ी बूटी होती है वो भी पनीरी होती है, लेकिन जड़ी बूटी जो होती है वो अपनी उसी शाख में होती है। अगर वो ज़्यादा बड़ी हो जाए तो उसको अपनी अपनी ग़िज़ाया वो गुम कर देती है। जैसे जड़ी बूटी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं जो डॉक्टर होते हैं, जो जो से कह सकते हैं हकीम हो गए, वो इस्तेमाल करते थे, तबीब हो गए पुराने ज़मानों में, वो इस्तेमाल करते थे। तो वो भी पनीरी होती थी, लेकिन वो पौधा उनका जो जड़ी बूटी का पौधा था वो उतना ही होता था। और इसमें एक और बात ऐड कर दूं, जब ये शुरू किया गया था, टमाटो केचप शुरू में बनाई गई थी, तब टमाटो केचप एज अ दवाई इस्तेमाल होती थी, एज अ दवाई जूस के लिए इस्तेमाल नहीं होती थी ना, या केचप के लिए इस्तेमाल नहीं होती थी, उसे दवाई के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, ताकि मरीज़ों को खिलाया जाती थी वो दवाई, और उससे मरीज़ का तो वो खुश होता था, दिल खुश होता था, और वो ब्लड प्रेशर वाले जो मसले होते हैं उससे दूर रहता था, शुगर वाले मसले होते हैं उससे दूर रहता था, ग़िज़ायत पूरी होती थी, खाने का दिल भी करता था मरीज़ का, इस तरह। तो आप देख रहे हैं कितना फ़ायदा टमाटरों का। तो वहाँ से लगाना शुरू किए, यहाँ तक पूरी हो जाएगी तकरीबन हमारी, इतने हैं। ऑलमोस्ट मुकम्मल हो गया प्रोसेस जो था लगाने का, ऑलमोस्ट पूरा हो चुका है। ये देख सफरीद करीब आ चुके इधर। तो आप देखें कितनी मेहनत लगी हुई है, देखें कितनी मेहनत है, ये देखें कितना काम है। तो इस महीना मुआवजे में थोड़ा सा इस महीना के मुकाबले में थोड़ा सा मुआवजा मांग लो, तो इसलिए तो वो रेट ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो आप देखें कितनी नाइंसाफ़ी होती है, रेट कम हो जाता है और रेट ज़्यादा हो जाता है, कम हो जाता है, नाइंसाफ़ी होती नहीं होती, लेकिन फिर भी हम लगाते हैं ताकि मार्केट रेट हमेशा बरकरार रहे। पूरा ठीक है वो है पास ये हरामी पौधा नहीं जड़ा वो लड़ रही ना। ये अभी फार्म पे आ गए हैं। दूसरा ये हमारी शैतान जो है काफ़ी देर बीमार थी, आज आई हुई है इधर, शरारती बच्चा। तो ये यहाँ पे आ गया है। तो हम फार्म पे कश्ती पे चढ़े हुए हैं, देखें सैर कर रहे हैं ठंडे मौसम में, देखें जिला वाले
ये देखें किस तरह का सिस्टम बना है, देखें मिट्टी हम डाल रहे हैं, रोज़ सुबह डालते हैं, फिर शाम को, फिर जैसे सौ सारा दिन डालते रहते हैं मिट्टी। इधर देखें कितना जगह ऊंची होगी, देख खुद देखें ऊंची जगह होगी है। रोज़ का यही एक रेडी जो हाथ रेडी की जो है 3 मन की ये डालते। अभी आप देख रहे हैं हमारा काम, हमारा आपको बार बार दिखाने का, बार बार यही रिपेयर करना का, या बार बार आपको कहने का मकसद यही है कि ये आपको एक हमने मिसाल दी थी कि ये वीडियो में ये सोलर प्लेट की तरह, जैसे सोलर प्लेट को अगर आप लिटा दें तो वो 25% देगी ताकत, तवानाई 25% आपको मुहैया करेगी। अगर आप उसको थोड़ा सा साइड पर ले चलें, साइड पर, तो साइड पर कर दें, साइड पर जैसे होती है तो वो आपको 50% देगी, वो भी आपको बताया। अगर उसको लिटा दिया जाए तो उसमें बैरिंग लगा जाए तो घूमने लगे तो हर तरफ जिस तरफ सूरज जाए तो वो आपको 80 से 90% बिजली मुहैया करती है। ये हमने उसी देखे बाग को, अभी तकरीबन शाम होने वाली है, हर तरफ वो रोशनी सूरज की पहुंच रही है। ये इस तरह का व्यंजन, ऊपर हमने अभी टमाटर लगा दिए, नीचे इंशाअल्लाह हम दरमियान में कोई और सब्ज़ी लगाएंगे, नीचे तरबूज लग जाएगा। जब पानी थोड़ा सा निकालेंगे, खुश करेंगे, नीचे तरबूज लगा कर इसको, तरबूज टमाटर पहले ख़त्म हो जाएंगे, तरबूज बाद में, ये आम पर हम इसको ऊपर ले जाएंगे। एक सिस्टम दिखाएंगे दुनिया को, भाई इस तरह ये काम होता है। ये इसलिए हम ये काम कर रहे हैं, लोगों को दिखाने के लिए बार बार हम ये वीडियो बना रहे हैं। भाई इस तरह ये आम भी हमारा 30-35 लाख बना लेगा, ये सब्ज़ी भी कितना पैसा बना देगी। ये सब्ज़ी बिल्कुल ओरिजिनल, इसमें कोई खाद, कोई दवाई, कोई चीज़ इस तरह से इस्तेमाल नहीं होगी, साफ़ सुथरा, पानी भी अच्छा। मैंने पहले एक दफ़ा वीडियो बनाई, क्योंकि हमारे हर नहर के ऊपर गटर बने हुए हैं, वो मिक्स हो जाता है पानी गटरों वाला। हम पानी तो खैर बागों को लगाते हैं, सालम गंदगी वाला पानी हम सब्ज़ी को लगाते हैं। उस सालम गंदगी वाला जब सब्ज़ी को पानी लगाते हैं, जहर उसमें तकरीबन हर बीमारी की, उसमें जैसे सीरा वाली बोतल खाली हुई गटर में डाल दी, जैसे दवाइयाँ एक्सपायरी हुई वो गटर में डाल, वही नाली में डाल दिए। जो हमारी कौम ख़ासकर पाकिस्तानी कौम का वतीरा है या इनका मोटो है, मिशन है, खुद भी ख़राब दूसरों को भी ख़राब करो। तो ये जब जाती है सब्ज़ी को लगाते हैं ज़हर, फिर हर बीमारी होगी। इस तरह बीमारी आम है हर किसी में, चिड़चिड़ाहट, ब्लड प्रेशर, शुगर, ये सब सिस्टम। अब हम बार बार आपको दिखाने का मकसद हमारा यही है। इस वियन को, इस खूबसूरती को आप देख रहे हैं, ये हमारा एक हिस्सा है बाग का, दूसरा हिस्सा परली तरफ है। ये कैसे है, ये 25-30 लाख रुपया में साल दे दे, लकड़ी की क्या कीमत बनेगी। आप सब कुछ देख रहे हैं, जा रहे हैं शाम को, कितना बच्चे भी खुश, हम भी खुश, ये काम हो। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप सबको लोगों को उम्मीद काफ़ी है इस वियन पर चलने की, इस सिस्टम में आने की, ऐसा काम करने की तौफीक अता करेगा। आप भी इस काम में इसे डालें, आप भी ऐसे बागात लगाएं, आप भी इस सिस्टम में। बाकी वो ज़मीन वाला जिसमें धरती माँ में अगर हाल चलाएंगे, जैसे माँ को ज़ख्मी किया जाता है, इस तरह ज़मीन को आप धरती, ये भी हमारी में उस तरह इसको ज़ख्मी करेंगे। ये दुआ नहीं देगी तो बददुआ नहीं देगी, दुआ भी नहीं देगी। ये घर घर झगड़े, लड़ाइयाँ, टेंशन इसी वजह से हो रही हैं। आखिरकार इस माटो को आपने ख़त्म ही करना है, इस तरफ आना है। अल्लाह ताला सब लोगों को उम्मीद काफ़ी है, इसमें ताकत देगा, इंशाअल्लाह तौफीक देगा बाग लगाने। ये देखें ये सिस्टम बन गया हमारा, सारा टमाटर लग गया है।
और सारा एंड भी हो गया। तो ये तकरीबन 45 दिन या 50 दिन बाद ये तकरीबन फ्रूट देना शुरू कर देगा। इस पर फ्रूट देना होना शुरू हो जाएगा, तो ये मार्केट पे भी चल जाएगा तकरीबन। तो इसके अलावा और भी पनीर पड़ी है, मैं भूल गया था, सॉरी। तो इसके अलावा और भी पनीर पड़ी है, वो भी लगाएंगे इस साइड पे, देख रहे हैं आप। तो ये तोड़ वहाँ तक ये सारी पनीर लगेगी। तो इस तरह पूरा काम हो जाएगा टमाटर का। तो ये वीडियो यहीं तक मिलते हैं, अगली वीडियो में मसा बनी रहेगा। इस टाइम राम ससिन पसंद जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।